नमस्कार मित्रों। चलिए आज फिर जो अपनी एक सीरीज चल रही है एक्सप्लोजिव यूज़ के दौरान सुरक्षा, इस पर आज चर्चा करेंगे। मिसफायर की डीलिंग कैसे करना है, इसके ऊपर एक थोड़ी चर्चा करेंगे। आइए सर्वप्रथम प्रार्थना करते हैं, फिर उसके बाद इस पर आएंगे अपन। ओम भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो मित्रों चलिए चर्चा करते हैं। मिसफायर को डील करने, हटाने के नियम और उसकी पद्धति और सावधानियाँ। तो सर्वप्रथम जहाँ मिसफायर हो उनकी दशा में उस एरिया को रेड फ्लैग से कॉर्डन ऑफ कर दिया जाएगा और रेड फ्लैग लगा दिया जाएगा। और उसको डीलिंग वही व्यक्ति जो कि उसको फायर में इन्वॉल्व थे, स्टेबलाइजर, ब्लास्टर, और वही पर्सन जो पर्सन जो है उनके अलावा उस एरिया में और कोई भी प्रवेश नहीं करेगा। अगला बी, एक और नेक्स्ट वाला, सेफ्टी फ्यूज से ब्लास्टिंग होती है तो उसको हटा डील कर सकते। मिसफायर को डील कर सकते कम से कम 30 मिनट तक उस एरिया में ना जाएं, उसके पश्चात ही उस एरिया में प्रवेश करना चाहिए। और इलेक्ट्रिक डिटोनेटर से फायर होने पर यदि विस्फोट नहीं होता है, ब्लास्टिंग नहीं होती है, तो केबल को एक्सप्लोजर से अलग करें और उसके बाद उसको केबल शॉर्ट कर दें। और शॉर्ट करने के बाद 5 मिनट रुकने के पश्चात, 5-7 मिनट रुकने के पश्चात ही ब्लास्टिंग क्षेत्र में प्रवेश करेंगे। और ब्लास्टिंग केबल, ब्लास्टिंग कनेक्शन, हर चीज़ को अच्छे से चेक करेंगे। यदि कोई दोष होता है, कोई डिफेक्ट होता है तो सुधारने के बाद फिर पुनः फायर करते हैं। या फिर देखते हैं अगर इस पर ही फायर नहीं होता है तो फिर हो सकता है एक्सप्लोरर में करें तो एक्सप्लोरर चेंज करके फायर कर देंगे। और यदि फिर भी अब ब्लास्टिंग नहीं होता है तो आगे निम्न की सावधानी रखी जाएगी। यदि डिटोनेटर कार्ड या नॉन ट्यूब मतलब नॉन इलेक्ट्रिक ट्यूब दिख रही है तो यदि पर्याप्त बर्डन है तो उस पर कहते हैं प्रॉपर वे में एक दूसरा बांधेंगे। बांधने के पश्चात पुनः जो सेफ्टी की ब्लास्टिंग समय जो सेफ्टी जाती है, चारों तरफ सेफ्टी सुरक्षा ली जाए, 500 मीटर और उसके बाद ली जाएगी, उसके बाद फायर कर देंगे। यदि डिटोनेटर कार्ड या नॉन इलेक्ट्रिक डिटोनेटर नहीं दिखाई दे रहा है और पर्याप्त बर्डन नहीं है तो स्टीमिंग और देखते हैं यदि स्टीमिंग आसानी निकल जाती है तो वो वाटर के फोर्स या कंप्रेस्ड एयर से उसको स्टीमिंग निकालते हैं और उसको फिर नया प्राइमर डाल के उसको ब्लास्ट कर देते हैं। मतलब वो ब्लास्ट करने के पहले भी वही जो सावधानी रखी जाती है ब्लास्टिंग के समय, ये चार पूरी तरफ सेफ्टी सुरक्षा ली जाएगी। आदमी सुरक्षक गार्ड भेजे जाएंगे 500 मीटर के एरिया में, और जो 3 सायरन बजाते हैं वो 3 सायरन बजाए जाएंगे और फिर ब्लास्टिंग की जाएगी। यदि डिटोनेटर कार्ड या नॉन इलेक्ट्रिक डिटोनेटर नहीं दिखता है और पर्याप्त बर्डन भी नहीं है तो मिसफायर से कम 1 मीटर दूरी पर छोटे व्यास का होल किया जाएगा और उसको हल्का चार्ज करके ब्लास्ट कर दिया जाएगा। वही पूरी सावधानी रखने के पश्चात ताकि वो जो सेफ्टी एरिया जोन है उसको चौक चौबंद किया जाएगा और उसको फिर फायर कर दिया जाएगा। और फायर करने के पश्चात बड़े सावधानी से ब्लास्टर और उसकी उपस्थिति में उस एरिया को क्लीन किया जाएगा। यदि दोष होल में है तो और डिटोनेटर अगर प्राप्त से मार्कर से बांध देते हैं
और जो ब्लास्टिंग करने पर उसको मार्कर से बांध दिया जाएगा, ताकि वो होल ब्लास्टिंग के बाद दिखने में आसानी से मिल जाए। और यदि मिल जाए इस तरह इस जो मिसफायर को इन्हीं पद्धतियों द्वारा डील किया जाएगा और सुरक्षित तरीके से उसको फायर करके क्लियर किया जाएगा। तो मित्रों, एक ये छोटा सा था एक आज का सेशन मिसफायर को डीलिंग। तो मिसफायर डीलिंग करने का जो किया अपन ने डिस्कस किया, यही पद्धतियाँ हैं, इनको यूज़ करके और सेफ और सुरक्षित तरीके से मिसफायर को डील करें और सुरक्षित रहें और सुरक्षित ब्लास्टिंग करें। तो मित्रों, आप जो जैसा लगातार देख रहे हैं और यूज़ कर रहे हैं और मुझे लाइक सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो आप भी खुद भी करिए और दूसरे को भी करिए। अब जैसे ही एग्ज़ाम आने का है तो मैं आगे भी एक्ट, रूल्स, रेगुलेशन के ऊपर और बाकी और जो भी हैं अपने सब्जेक्ट्स में और जो भी टॉपिक्स हैं उस टॉपिक पर भी मैं डिटेल्स देने की कोशिश करूँगा। तो मित्रों, मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में। धन्यवाद।